हेलो दोस्तों, आज हम बनाएंगे बेसन चीला विद सोया चंक्स रोल। तो दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले देख लीजिए कि हमारे पास इनमें डालने के लिए सबसे आवश्यक सामग्री क्या क्या लेनी है। उसके बाद हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं और लेते हैं एक बॉल में हम डालेंगे सोया चंक्स और हम इसको भिगा कर रख देंगे करीब 5-10 मिनट के लिए। तो दोस्तों, इसको पानी डालकर साइड में रख देंगे और हम एक फिर से लेंगे बॉल। उसमें डालेंगे हम स्वाद अनुसार नमक, स्वाद अनुसार पीसी मिर्च, स्वाद अनुसार हल्दी पाउडर, स्वाद अनुसार धनिया पाउडर और इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ प्याज, बारीक कटे हुए हरे धनिए और डालेंगे 1 कटोरी बेसन। अब इसमें हम ऐड कर लेंगे पानी और अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे और एक फाइन पेस्ट बना लेंगे। तो दोस्तों, अब देखिए ये कितना अच्छा बैटर तैयार हो गया है हमारा। अब हम एक पैन लेंगे। पैन में गर्म होने के बाद इसमें हम तेल डालेंगे। तेल डालने के बाद अब हम जो बैटर तैयार किए हैं उसको एक चीला का शेप दे देंगे। देखिए दोस्तों, इसको पूरा गोल बना लेंगे और इसको ढक देंगे। कुछ मिनट बाद दोस्तों ढक्कन खोलकर इसमें ऑयल डाल लेंगे। ऑयल डालने के बाद थोड़ा सा पकने देंगे। उसके बाद देखिए अगर पक गया है तो इसको चम्मच से पलटा दीजिए। पलटाने के बाद देखिए दोस्तों, एक तरफ से कितना अच्छा पक गया है और दोनों ही तरफ ऐसे सेक लीजिएगा। इसको सेकने के बाद हम डालते हैं इसको प्लेट में और साइड में रखते हैं। अब हम बनाएंगे सोया चंक्स। सोया चंक्स को बनाने के लिए एक पैन में तेल गर्म होने के पश्चात इसको सोया चंक्स को डाल लेंगे। डालने के बाद थोड़ा गोल्डन ब्राउन होने तक हम इसको भून लेंगे। भूनने के पश्चात इसमें डालना है हम थोड़ा सा स्वाद अनुसार नमक और अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो देखिए दोस्तों, हमारा सोया चंक्स कितना गोल्डन कलर में हो गया है और अब हम इसको प्लेट में डाल लेंगे। प्लेट में डालने के बाद अब हम लेंगे बेसन चीला को और इसमें हम सोया चंक्स को भी ऐसे जैसे वीडियो में दिखाया इसको डाल के रोल कर लेंगे। तो दोस्तों, तैयार है हमारा हेल्दी और टेस्टी बेसन चीला और सोया चंक्स का रोल। देखिए दोस्तों, कितना सुंदर लग रहा है, खाने में बहुत टेस्टी और लाजवाब है। दोस्तों, वीडियो अगर पसंद आया है तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग।